वैसे तो मैं कैमरे के सामने इतना बोलता नहीं और मुझे बोलना भी नहीं आता, बट मैं ट्राई कर रहा हूँ जितना हो पाया मेरी तरफ से। आप देख सकते हो मेरी बैक साइड में इस टाइम क्या करंट रश है या नहीं मनाली में, माल रोड में। आप देख सकते हो आना चाहिए नहीं आना चाहिए। इस टाइम मौसम बहुत अच्छा है, आप आ सकते हो, ज़्यादा रश भी नहीं मिलेगा आपको पहले के अकॉर्डिंग। आप देख सकते हो लोग अभी भी यहाँ पर आ रहे हैं, रास्ते खुल चुके हैं मनाली की और आने की। कुछ दिन पहले यहाँ पे स्नो हुई थी, बट अभी यहाँ मीन्स अटल टनल के पास स्नो हुई थी, बट यहाँ स्नो का कोई नामो निशान नहीं है, क्योंकि स्नो का अभी विंटर का टाइम आएगा तो काफ़ी स्नो पड़ेगी। यहाँ पे भी काफ़ी आपको स्नो देखने को मिलेगी, तो आपको ज़रूर आना चाहिए। आपको अपनी फैमिली के साथ यहाँ पे ज़रूर विज़िट करना चाहिए। तो किसी तरह की आपको कोई परेशानी नहीं आने वाली। आप देख सकते हो लोग मेरे पीछे काफ़ी ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं अपनी फैमिलीज़ के साथ, अपने दोस्तों के साथ। तो आपको भी ज़रूर आना चाहिए दोस्तों और मनाली के मज़े लेने चाहिए, क्योंकि मौसम भी ना ज़्यादा गर्मी है ना ज़्यादा ठंड है। रात के टाइम थोड़ा सा यहाँ पे देखने को मिलता है ठंड का माहौल। दिन में तो अच्छी खासी धूप निकलती है, जिससे आपको वो वाली ठंड वाली फीलिंग नहीं आएगी। तो अगर स्नो के मज़े लेना चाहते हो तो आप टनल पर जा सकते हो। टनल के पार होते ही आप देखोगे काफ़ी ज़्यादा स्नो है और वहाँ आप अपने परिवार के साथ खूब मज़े कर सकते हो। सो मेरी आईडी को फॉलो करें और मेरी यूट्यूब आईडी को भी ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें।